सपने में देखा हंसता खेलता जंगल, हाथी की पीठ पे नाग मचाए दंगल। हिरन संग ताश खेले तो चीते मुस्काए, बंदर मस्ती में कहानियां सुनाए। ऊंट किताब पढ़े सीखे नई बात, जिराफ गुनगुनाए गाने दिन रात। सिंह गरजे ऊंचा शेर जैसी शान, गधा लिखे कागज पर ज्ञान की पहचान। लो मेरी पानी बेचे प्यारी सी अदा, जंगल में हर कोई खुशियों में बसा। बच्चे को देखा सबने पिंजरे में डाला, डर के साथ में जागा सपना था निराला। पलट गया सपना खेल हुआ सारा, इंसान पिंजरे में जानवर थे न्यारा। सच यही निकला चाहे कोई भी हो बस्ती, हर दिल चाहता है अपनी प्यारी आजादी।